सामने जो ट्रैक्टर दिख रहा है लगभग 35 साल पुराना है, मैसी फर्गूसन 35। ट्रैक्टर का नंबर भी यूनिक है UGY 0397। ये इंडिया में मैसी फर्गूसन ब्रांडिंग का पहला ट्रैक्टर था। इसको इंडिया में बनाने का लाइसेंस टैफे यानी ट्रैक्टर्स एंड फार्म इक्विपमेंट लिमिटेड ने ईयर 1960 में लिया था। ईयर 2002 में टैफे और मैसी फर्गूसन का जॉइंट वेंचर डिसकंटिन्यू हो गया। इसमें यूनिक टाइप के एयर क्लीनर के साथ छोटा साइलेंसर आता था। आपको बता दें यूगोस्लावियन फर्म IMT यानी इंडस्ट्री ऑफ मशीनरी एंड ट्रैक्टर्स ने भी सेम ट्रैक्टर को IMT ब्रांडिंग के नाम से इंडिया में लॉन्च किया था। ईयर 2018 में IMT डिवीज़न को टैफे ने खरीद लिया।